हाय स्टूडेंट्स, हाय पेरेंट्स, गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स। कैसे हो आप सब? मैं जानती हूँ आप सब ठीक हो, सेफ हो एंड हैप्पी हो, है ना? ओके, सो एंजॉयड योर वेकेशंस? 5 दिन का लीव मिला था, आपने एंजॉय किया? ओके स्टूडेंट्स, गुड। सो स्टूडेंट्स, you had enjoyed your vacation and even you had submitted me the homework. आपने वेकेशन को भी enjoy किया as well as मुझे homework भी send किया है. So good, बहुत अच्छी बात है आपने वेकेशन के साथ homework को किया. So students, can you remind me what we had done in vacation? हमने वेकेशन में क्या किया है आप मुझे बता सकते हो? मीन्स होमवर्क क्या किया आपने? क्या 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 लिखा हमने होमवर्क में? व्हाट वी हैड रिटन इन होमवर्क? से लाउडली, नंबर्स 1, 2, 3, 4 and 5, ये हमने लिखा है ना होमवर्क में? ओके, सो टुडे ऑल्सो वी विल राइट नंबर 1, 2, 3, 4 and 5. ओके स्टूडेंट्स, यू आर रेडी? ओके, सो स्टूडेंट्स, बिफोर वी विल स्टार्ट अवर टॉपिक, वी विल डू वन रिवीजन. वो रिवीजन क्या है? जो हमने स्टार्टिंग लेक्चर्स में स्टडी किया था वही है, मीन्स लाइंस यू ऑल नो. चलो वी विल रिवाइज इट अगेन. फर्स्ट वाज स्टैंडिंग लाइन, देन स्लीपिंग लाइन, स्लैंटिंग फ्रॉम लेफ्ट, स्लैंटिंग फ्रॉम राइट, लेफ्ट कर्व, राइट कर्व, हम्पटी कर्व, डम्पटी कर्व एंड सर्कल. यू ऑल रिमेम्बर? ओके, देन आफ्टरवर्ड वी हैड स्टडीड अबाउट शेप्स. यू नो द शेप्स? चलो वी विल रिवाइज दिस वन. स्क्वायर, व्हिच शेप इज दिस? स्क्वायर. दिस वन triangle, which shape? Triangle. This one circle, which shape is this? It is circle. And this one, it is rectangle. Okay, so students, before we will start writing, I will show you how to write number 1, 2, 3, 4 and 5. 27 August 2020. Okay,
So I am writing the date over here. 27 August 2020, and my subject is maths. Our topic numbers 1, 2, 5. Yes, our today's topic is also numbers 1, 2, number 5. I'm making my book. So students, ये मेरा बुक है. आपको अपना मैथ स्क्वायर बुक रिमूव करना है. यू हैव टू रिमूव योर मैथ स्क्वायर बुक एंड पेंसिल एंड स्टार्ट राइटिंग विद मी. ओके, सो फर्स्ट इज नंबर. विच नंबर कम्स फर्स्ट? नंबर 1. हाउ विल वी राइट नंबर 1? Joining both the dots, it will become number 1. Then, making one right curve, one slipping line, number 2. Making one right curve, again one right curve, number 3. Say loudly, number 3. Then one slanting line from left, one slipping line, and one standing line becomes number 4. Then one slipping line, one standing line, one right curve becomes number 5. आप बोलोगे टीचर मुझे बार बार ये सब क्यों पढ़ाइए, क्योंकि ये एक रिविजन होता है. इफ वी आर टेकिंग, वी आर ऑन लीव, अगर हम छुट्टी पे होते हैं तो हमें एक रिविजन करना जरूरी है कि हमने फर्स्ट क्या क्या स्टडीज किया है. यस, जैसे टीचर पहले लेक्चर्स में हमेशा आपको लाइंस, कर्व, शेप्स एंड कलर्स के बारे में आपको हमेशा बताते रहते थे, है ना? क्यों बताते थे? ताकि आपको हर एक चीज दिमाग में सेट हो, माइंड में सेट हो. यस, इसके लिए टीचर हमेशा आपको रिवीजन कराते रहेंगे. ओके स्टूडेंट्स, सो फर्स्ट वापस लाइक नंबर 1. 10, 2. You have to always say and write. Number 3, 4 and 5. One के लिए आपको one standing line. Then for 2, one right curve, one slipping line, number 2. One right curve, again right curve, number 3. One slanting line from left, one slipping line, and one standing line, number 4. One slipping line,
one step standing line and one right curve becomes number 5. Again, number 1, one right curve, one slipping line, number 2. Two right curves up and down becomes number 3. One slanting line from left, one slipping line and one standing line becomes number 4. One slipping line, one standing line and one right curve becomes number 5. Again, one standing line, number 1. One right curve, one slipping line, number 2. One, two right curves become number 3. One slanting line from left, one slipping line and one standing line number 4. One slipping line, one standing line, one right curve, number 5. Okay, so students, now you will say after me. Okay, मेरे पीछे आपको बोलना है numbers. बोलो 1, 2, 3, 4, 5. Again, loudly. Number 1, 2, 3, 4, 5. चलो से loudly. 1, 2, 3, 4, 5. Again, 1, 2, 3, 4, 5. Chalo again. Last time. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, students. So it is homework for 3 times. You have to mention the data. And then start writing. आपको first date लिखना है और लिखना start करना है. Okay? I'm writing here. Homework. 3 times. Okay, students. Homework कितने time है? 3 टाइम है. ओके, सो जैसे हम हमेशा रिवीजन करते हैं, हमने वैसा रिवीजन आज भी किया है. और मैं जब नेक्स्ट लेक्चर में आऊंगी, आपके लिए न्यू टॉपिक के साथ आऊंगी. न्यू टॉपिक हम सीखेंगे. ओके, और एंजॉय करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, आपको क्या करना है, मुझे ये होमवर्क सेंड करना है. 3 टाइम्स 3 पेज पूरा आपको मुझे सेंड करना है. 1 पेज सेंड नहीं करना, तीनों पेज मुझे सेंड करना है मेरे नंबर पर. ओके स्टूडेंट्स, सो स्टूडेंट्स, आपको हमारा कोई भी लेक्चर मिस नहीं करना है. आपको हर एक लेक्चर्स अटेंड करना है हमारा, और स्टडीज करते रहना है. जो हमने पहले किया है उससे भूलना नहीं है. हमेशा हमें रिवाइज करते रहना चाहिए. ओके, लाइन्स, कर्व्स, शेप्स याद है.
स्टैंडिंग लाइन सब याद है ना आपको, वो आपको हमेशा याद करते रहना है। ओके स्टूडेंट्स, याद भूलना नहीं है आपको, आपको हमेशा याद रखना है। ओके स्टूडेंट्स, आपको ने ये होमवर्क 3 times काम लिखा है, वैसे ही आपको ये सेम मुझे होमवर्क 3 times लिखकर देना है। ओके स्टूडेंट्स, आई विल कम विद अ न्यू टॉपिक इन नेक्स्ट लेक्चर स्टूडेंट्स। ओके ओके स्टूडेंट्स, मैं आपके पास एक न्यू टॉपिक के साथ वापस आऊंगी अगले लेक्चर में। तब तक आपको घर पे ही रहना है, सेफ रहना है, बाहर नहीं जाना है। ओके स्टूडेंट्स, चलो बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, गुड बाय।